ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਕਲੇਜੇ ਕਲੂਜੇ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਮਾਝੀ ਵੇਖੀ, ਮੈਂ ਸੱਟੇ ਮੈਂ ਪੱਠੇ ਪੁੱਠੇ ਖਾਂਦੇ ਰਹੀਏ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਪੱਠੇ ਪੁੱਠੇ ਪਾਣੀ ਪੂਣੀ ਖਾ ਕੇ ਪਿਛਾ ਹੋਈ ਨਾ, ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਹਿ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੁ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਵਾਈ ਵੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਸੁਸਤ ਹੋ ਗਈ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਵੰਡ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਖਾਂਦੇ ਖਾਂਦੇ ਪਿਛਾ ਹੋ ਗਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬੁੱਲੇ ਵਾਲਾ ਮਸਾਲਾ ਦੇ ਨਾਲੇ ਪਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਟੀਕਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਿਆ ਉਹ ਲਾਇਆ, ਪਰ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਫਿਰ ਮੱਝ ਬਾਈ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਰਫੀਕ ਨੂੰ, ਉਹਨੇ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ 104 ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਉਹਨੇ ਟੀਕੇ ਛੁਕੇ ਲਾ ਤੇ ਨੇ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਉਹ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਅਲਵੀਜੈਸਟ ਦਿਓ, ਉਹ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ। ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈਏ, ਮਾਈ ਦਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਨਾਰਮਲ ਆਇਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈਏ ਨਾਰਮਲ ਆਇਆ, ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈਏ ਨਾਰਮਲ ਆਇਆ। ਕਦੀ ਮੈਂ ਕੰਨ ਹੋਏ ਨੇ ਠੰਡੇ ਤਾਂ ਕਦੀ ਹੋਏ ਨੇ ਗਰਮ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਮੱਗ ਮਾਰਨ ਹੱਥ ਲਓ ਬਸ ਸਹੀ ਮੁੱਲ ਕਦੀ ਮੈਂ ਪੰਜ ਛੇ ਛੇ ਬਹੁਤ ਮੈਂ ਪਸੀਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਦੀ ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਖੁਸ਼ਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਗੋਬਰ ਗੋਬਰ ਸਹੀ ਦਈ ਕਰ, ਪਿਸ਼ਾਬ ਵੀ ਦਈ ਕਰਨ। ਮੈਂ ਪੱਠੇ ਖਾਂਦੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੇ ਖਾ ਕੇ ਤਾਂ ਪਿਛਾਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਫਿਰ ਪਿਛਾਹ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਪਤਲੇ ਮੋਸ਼ਨ ਰਾਤ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਨੇ ਜਾਂ ਕੱਲ ਦੇ? ਕੱਲ ਸਿਰਪ ਲਾਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਸਿਰਪ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਬੜੀ ਬਿਹਤਰ। ਭਾਵੇਂ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਲਓਗਾ ਜ਼ਰਾ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਤਜਰਬੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਹਾਰ ਟੁੱਟੇ ਨੀ ਕਿ ਆਹ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਥਰਮੋਮੀਟਰ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਬੁਹਾਰ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਲੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਿਨ ਤੇ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋ ਦਿਨ ਸਹੀ ਆਇਆ, ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਸਹੀ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਕਈ ਪੱਠੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ ਮੈਂ ਚਿਕਰ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ 6 ਮਰਲਾ ਪਾ ਦੇਣਾ ਉਹ ਜੂ ਵਿੱਚ ਲੈਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਇੱਥੇ ਥਾਂ ਦੇ 5 ਮਰਲੇ ਦੇ 4 ਮਰਲੇ ਹੈਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਹਸਪਤਾਲ ਚ ਬਾਹਰ ਦੱਸਿਆ ਕਿੰਨਾ ਨਿਕਲਿਆ? ਉਦੋਂ 104 ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਫਿਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਇਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ 98 ਆਇਆ, ਇੱਕ ਦਫਾ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਅੱਜ ਅੱਜ ਨੂੰ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਅੱਜ 8 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਅੱਜ ਅੱਜ 9ਵਾਂ ਦਿਨ ਭਾਅ ਜੀ, ਕੱਲ੍ਹ 8 ਦਿਨ ਸੀ। ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਜਦੋਂ ਤੰਦਰੁਸਤ ਜਾਨਵਰ ਹੋ ਜਾਏ। ਜਦੋਂ ਕੱਲ ਮੈਂ ਅਸਲ ਚ ਲੱਕੋ ਡਰ ਕੇਸ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ, ਡਾਕਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਆਜ਼, ਅੱਜ ਵੇਰੀ ਫਾਰਮੇਸੀ ਚੌਕ ਸ਼ਾਦੀਪੁਰਾ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹਿਸ ਹੈ, ਇਸਕੋ ਤਕਰੀਬਨ 8 ਦਿਨ ਸੇ ਸਟਮਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਔਰ ਇਸਕਾ ਫੀਵਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਨਹੀਂ ਉਤਰ ਰਹਾ ਥਾ। ਯਹ ਮੁਖਤਲਿਫ ਡਾਕਟਰਸ ਔਰ ਇੱਧਰ ਹਮਾਰੇ ਵੈਟਰਨਰੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਂ ਵੀ ਲੇਕਰ ਗਏ ਥੇ, ਯਹ ਉਨਸੇ ਵੀ ਯਹ ਆਪਣੀ ਇਨਕੇ ਬਹਿਸ ਕਾ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਯਹ ਬਹਿਸ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋ ਸਕੀ। ਮੈਨੇ ਆਕਰ ਸਾਰੀ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕੀ, ਮਾਲਕ ਕੀ ਹਿਸਟਰੀ ਲਈ, ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਪਰ ਹਿਸਟਰੀ ਲੈਣੇ ਸੇ, ਸਾਰੀ ਵਜੂਹਾਤ ਕਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਇਸਨੇ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਮੁਝੇ ਬਤਾਏ ਥੇ, ਮੈਂ ਸਭ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਕੇ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕੀਆ।
तो हमें इसको इन्फेक्शन ऑफ क्रियोमन और इंडिकेशन से जो जुड़े हुए मसाइल हैं वो नज़र आए। इनके सबसे पहले इसकी स्टार्टिंग में आमतौर पर जानवर जब खुराक वगैरह खा लेता है, जानवर जब खुराक खाता है तो इसको पायरोक्सिया का यानी कि मसला बन जाता है, जानवर एकदम रुक जाता है, जानवर यानी चलने फिरने से दिक्कत महसूस करता है, जानवर की कमर जो है खड़े यानी कि अपना अकड़ जाती है और अपनी कमर को उठा लेता है, दोनों फ्लैंक्स फूल जाती हैं और चलने फिरने से जानवर ऐसे महसूस होता है जैसे ये गिरने वाला है, आहिस्ता आहिस्ता चलता है और अपने चारों टांगों को खोल कर चलता है। ये हम इसको नॉन कॉन्टेजियस मसले में ही साबित करते हैं और इसमें अक्सर नॉन कॉन्टेजियस में भी फीवर हो जाता है, ये लाजमी नहीं कि सिर्फ बैक्टीरियल या वायरल या पैरासाइटिक में ही फीवर होता है, ये हम यानी कि जानवरों में यानी कि नॉन कॉन्टेजियस में भी डिजीज़ में भी हो जाता है। असल में इसको हुआ क्या था, पायरोक्सिया का मसला बना था, इंडिकेशन का मसला बना था, ज़्यादा खुराक खा जाने की वजह से इसकी जुगाली का ना चलना और जुगाली का ना चलने की वजह से गैस में हल्की झिटेपनी भी हो गई थी, तो इन्होंने मुतलका नज़दीक अपने हॉस्पिटल में अपना चेकअप करवाया तो उन्होंने इसका फीवर चेक किया तो इसको 104 फारेनहाइट बुखार निकला। इन्होंने उससे इलाज करवाया, इंजेक्शन वगैरह करवाए और उन्होंने अपने तौर पर इसको डाइजेस्ट मसाला वगैरह भी दिया, लेकिन ये बैंस ठीक ना हो सकी। अगले दिन फिर लेकर गए, चार से पाँच दिन या फिर बाद में एक और प्राइवेट डॉक्टर को भी इन्होंने चेकअप करवाया, लेकिन इसका कोई कारगर इलाज ना हो सका। इस भैंस की हालत बिगड़ती गई और बिगड़ने के साथ साथ इस भैंस को ज़्यादातर कॉन्स्टिपेशन का मसला रहने लगा, कब्ज़ का मसला रहने लगा और जुगाली भी तकरीबन 24 घंटों में थोड़ी सी जुगाली करती थी दिन के 10 से 15 मिनट तक और चारा वगैरह भी हल्का फुल्का सा खा लेती वरना ज़्यादातर खड़ी रहती थी। और इस भैंस की इतनी हालत ख़राब थी कि इस तरह के इनके जानवर जो हैं तकरीबन 3 जानवर जो हैं इनके इसी बीमारी की वजह से मर चुके हैं, गलत डॉक्टरों के इलाज करने से, गलत डायग्नोस करने से। ये इनकी जब भी मुझे एक दफ़ा पहले भी इन्होंने बुलाया था, वो आखिरी स्टेज में केस था, लेकिन वो केस इनके हैंडल नहीं हो सका था, उसका स्टमक में इतनी ज़्यादा पॉइजनिंग फैल चुकी थी कि जानवर का जिगर का भी साथ मसला बन गया था, मिदे का फंक्शन में भी बहुत ज़्यादा यानी कि इम्बेलेंस आ चुका था। तो हमने इसका जवाब दे दिया, हमने कहा भी इसको सेल कर दे, इसे नहीं भाज सकती। तो ये डरे हुए थे, इतने डरे हुए थे, इनको यही मालूम हो रहा था ये भी हमारी भैंस नहीं बचेगी, लेकिन हमने तसल्ली दी और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने दोबारा इसका इलाज करने के लिए आकर इसको देखा। दोबारा जब हमने चेक किया तो इसको काफ़ी हद तक बेहतरी थी, हमने चलाकर भी चेक किया, इसका फीवर भी चेक किया, इसका टम्परेचर 99.6 यानी कि 100 के पास ही था फारेनहाइट। ये देखे ये जो लड़का कल हमें मिला था उसका वालिद है, ये उसका बड़ा भाई है, ये भैंस काफ़ी हद तक बेहतर हो गई है, लेकिन चारा वगैरह भी जो आ गए यानी कि 15 से 20 किलो के करीब इन्होंने सुबह ही चारा खा लिया। मैं पहले फ़र्स्ट टाइम भी आकर देख ली थी भैंस को, फर्स्ट टाइम तब हमने चेक की तो ये जुगाली भी कर रही थी और ये चारा भी खा रही थी, लेकिन इसके बावजूद भी मैं फिर भी इधर चारे के पत्ते पड़े हुए थे मैंने आगे किए तो वो भी खा रही है, यानी कि भैंस एक्टिव है, ये कस्टमर जो है हमारे ये बहुत खुश हैं, ये अब हमें यानी कि मुतमईन नज़र आ रहे हैं। इसका हमने क्या इलाज किया था, इसका हमने अपना डाइजेस्ट सिस्टम के साथ साथ हमने मैक्सेल्फ 2 पैकेट दिए थे और ईस्ट दिया था 50 ग्राम, टॉक्सिमीटर हमने 30 ग्राम दिया था और तुम्मा हमने 100 ग्राम दिया था, मीठा सोटा 100 ग्राम दिया था, 1 किलो गुड़ दिया था। इससे इसको डायरिया लग गया था और डायरिया लगने से ही भैंस काफ़ी हद तक बेहतर होगी और साथ हमने रिंगर की ड्रिप लगाई, उसमें हमने NS और रिंगर और NS में हमने कैल्शियम, नोवामिन, साइनोको, प्री साइनोफास, ये हमने एनर्जी लेवल इसका एनर्जी लेवल पूरा करने के लिए लगाया और इंट्रामस्कुलर तौर पर हमने मेलोक्सिकेम और सादा ऑक्सीडाइटर साइक्लिन लगा दिया था। ये काम करने से हमें इतना अच्छा रिजल्ट मिला कि ये एक ही खुराक में ये भैंस काफ़ी हद तक बेहतर होगी, ये हमारा तरीकाकार है। ठीक है, आज पहले भी आई।